हेलो फ्रेंड, आज मैं आप लोगों को बताऊंगा Redmi Y2 में जो स्पीकर प्रॉब्लम होती है उसे कैसे सॉल्व करते हैं। फ्रेंड, अक्सर आप लोगों ने देखा होगा ये दोनों स्पीकर बंद हो जाते हैं और यहाँ से आवाज़ आने लगती है। तो फ्रेंड, आप लोगों को आज मैं लाइव दिखाऊंगा। यूट्यूब पर जाएंगे, यूट्यूब पर जाने के बाद म्यूजिक प्ले करेंगे। देखिए, यहाँ से आवाज़ आ रही है। ये दोनों स्पीकर काम नहीं कर रहे, यहाँ से कोई भी आवाज़ नहीं आ रही है फ्रेंड। तो आपको क्या करना है, डायल पर जाना है। डायल पर जाने के बाद आपको टाइप करना है *##6484##*। जैसे आप इसको टाइप करेंगे आपके सामने एक नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा और इस पर आपको टाइप करना है, क्लिक करना है प्ले म्यूजिक बाय स्पीकर। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व। फ्रेंड, आपको 2 से 3 बार म्यूजिक पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद आपको ओके करना है। ओके करने के बाद फ्रेंड, ये है हेडफोन। इसको आप यहाँ लगाएंगे। ये देखिए, जैसे आप हेडफोन लगाते हैं ये इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देने लगता है। तो आप उसके बाद फ्रेंड आपको वॉल्यूम पर जाना है। देखिए, वॉल्यूम बटन पर क्लिक करेंगे, फिर ये नीचे वाली वॉल्यूम बटन पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपको दोनों वॉल्यूम बटन को साथ में प्रेस करना है 2 से 3 बार। ये देखिए, 2 से 3 बार दोनों वॉल्यूम बटन को साथ में प्रेस करने के बाद फ्रेंड आपको बैक आना है। देखिए, बैक आने के बाद आपको इस प्रकार से पास लिखा हुआ दिखाई देगा। उसके बाद फ्रेंड आपको पूरा बैक जाना है। पूरा बैक जाने के बाद फ्रेंड आपको अपना मोबाइल एक बार रिबूट करना है। जैसे आप फ्रेंड मोबाइल को रिबूट करते हैं, देखिए फ्रेंड मैं आपको लाइव, ये मोबाइल ओपन हो गया। देखिए फ्रेंड, इसको ओपन करते हैं और फिर से म्यूजिक पर जाते हैं। ये यूट्यूब ओपन किया, म्यूजिक प्ले करके दिखाऊंगा फ्रेंड आपको। देखिए, जो पहले प्रॉब्लम थी वो 100% सॉल्व हो गई है। ये देखिए फ्रेंड, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को